যদি মাল আনছে বলে কেন গাড়িতে মাল এনে জাম করে দেখাই করে দেখাবে কি মাল যদি আনতে তো না আছে গাড়ি গাড়ি যাই দিবে না বাকি संध्या 7-8 बजे टाइम रे हमको कहले कि सार डाकी चल बोलिक ताके कहले और डाकी नहीं गले से भी पले आसला सार जतके आसला पर जना पड़ला जे आम जतके जानलु एंता पुलिस नहीं जे बोलिक आम खोजा खुना कलु केनी थाना ना पालु सार केन रखीदे काଣା रखीदे आम नहीं जानी बेले तारपर यहाँ जिन जतके जना पड़ला आम आसिक देखलु बेले जानिलु एतके पेटीर सिरप केस देछन आम एसपी सार निके भी आसी आज सार नहीं सर नहीं से 3 वर्ष है ना व्यापार करू बोले किए देखे दबा बेले मुझे कहमी सर काଣା आमे केना जानमु सर केनु आनुचे काଣା आनुचे किए काଣା आनुचन आमे केना जानमु आमे माने घर लोग आउ सर आमे खाली जानी जो एतकी कथा जे इमान को बेकार बेकार फसा होचे जबरदस्ती रो किछि कथा नै सर केतेटा सीज करजन ताकनो बतन खाली कारखानु केते केते सीज करजन खाली हेटा मत बतन तो ऊपरटा में से बोतलटा अछि तारा अप्रोक्सीमेट वैल्यूटा हबो बाकी 15 लाख रे से हिसाब रे में गोटे नेटवर्क अच्छी तार खुदरा रे से माने गोटे जगह स्टॉक करिवे स्टॉक करला पर से ताको तैयारी करिवे अन्य लोग छोटा छोटा पैकेट जो पुलिस रा चेकिंग रेगुलर चालुची तो से ह्यूज क्वांटिटी रे अन्य जगह आनी के रखुचंती और सेटारु तापर से रिटेल डिस्ट्रीब्यूट करूचंती काको गोटे पेटी देला काको दुईटा पेटी हिसाब रे देइसंती तो से हिसाब रे हमें 10टा लोगों को अरेस्ट करूचंती से आगरू भी से ए कप सिरप व्यापार से मैंने अरेस्ट थिले ह्यूज क्वांटिटी हमें ताको सीज करिछु और एटा हमारा चूँकि शीतल षष्ठी भी आपना आसती रेगुलर ड्राइव भी चलता तो भलो इनपुट हिसाब से टाउन पुलिस स्टेशन टीम भलो काम करी और एटा कंटिन्यू रहिबो और हमारा जो मकसद आगु आम आपको कही कि मझीरे में बहुत सारा लॉन्ड्री ड्यूटी टी व्यस्त रही गलु लेकिन अबे ठारू नहीं शीतल षष्ठी पर्यंत कंटिन्यू रहिबो और तापरे भी हमारा ताको उद्देश्य अच्छे कि शीतल षष्ठी पर्यंत सीजन्स मैक्सिमम लोगों को आम फिनिश करवा।